I think that Motu Patlu reference was to me and him. You can figure out who's Motu, who's Patlu. I don't have to tell you that. But Baba Ramdev ji, main aapko batana chahta hu, aapki tarah main bhi Haryana se hu. In fact, my Twitter handle is Annurag Batra Yo. A lot of people ask me, aisa kyun hai? So main unko batata hu, main Haryana se hu. Wahan kehte hai, yo kyun ho raha hai, bhai? Yo. But that's, you know, I'm just trying to make him laugh. Thank you for laughing on such a sick joke. But but main aapko ek baat batana chahta hu. Ashish Basin ji yahan hai. And all the nominees are illustrious. And they're really doers. You know, really don't need an award to kind of confirm what they're doing. But I must tell you, after the 5,000 CEOs and leaders, I won't say all of, Babaji got an overwhelmingly 75% of the vote. 75% of the vote. You know, I asked on LinkedIn, you know, and again, 75% of the responses on that. There were, you know, there were some, I tagged you where people said Ashish Basin. So 75%, in, mostly it's 45, 50% in the last 12 years, I can say. So 75% is just, you know, outstanding. Baba ji, aap hamesha kehte hain ki main apna karm kar raha hu aur ishwar ne jo mujhe ek mauka diya hai usse main desh mein parivartan la raha hu, main apna karm kar raha hu. Ab aapne hum exchange for media impact pitch, hum advertising, marketing aur media ke bare mein hai, brand building ke bare mein. Brand aap hain, Patanjali brand hai, media aap media mein chhaye hue hain, आपके मीडिया भी हैं और एडवर्टाइजिंग तो आप इतनी सारी कर ही रहे हैं. यू आर इम्पैक्टिंग एवरीथिंग. आपने एक बिजनेस भी बना दिया है, आचार्य बालक कृष्ण जी आपके साथ है, आपने बोला कि तो सब कुछ कर लिया, बचा क्या है? अब बचा क्या है? देखो अभी नवल जी किधर हैं? वो गवर्नर साहब को छोड़ने गए हैं. ये आ गए. अभी नवल जी बोल रहे थे कि योग और कर्मयोग बस यही मेरे लिए था, है और रहेगा. ये जो आप बाकी चीज़ें देख रहे हो, वो जो अभी नवल जी बोल रहे थे, सब बाय प्रोडक्ट है. लोग देखते हैं सक्सेस को, अचीवमेंट को, पावर, प्रॉस्पेरिटी, रेस्पेक्ट, ऑल दिस मैटेरियलिस्टिक थिंग्स, ये सब बाय प्रोडक्ट हैं. तो मेरे लिए जैसे मैं क्योंकि अपने महापुरुषों को फॉलो करता हूँ, तो योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मेरे लिए इस दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं है जो करना शेष रहा हो, कुछ भी ऐसा नहीं हो जो ना पाया हो, और कुछ भी ऐसा नहीं हो नहीं है जो मुझे पाना है. फिर भी मैं अपना वर्ते एवच कर्मणि. तो ये मैं आपको ये हृदय की बात कह रहा हूँ कि कुछ पाने के लिए कुछ नहीं कर रहे. भगवान ने मुझे जो अनलिमिटेड नॉलेज, अनलिमिटेड इमोशंस, अनलिमिटेड स्ट्रेंथ दी हुई, मैंने कहा ना, जानने की, मानने की और करने की जो भगवान ने शक्ति दी है, तो बस कर रहे हैं. अब सूरज ने आज तक कभी पूछा कि जो मैंने इस दुनिया को एक अक्षय ऊर्जा दी है, तो उसके बदले मुझे क्या मिलता है? तो मैंने ऐसा ही सीखा इस दुनिया से, इस पूरे अस्तित्व से, इस एग्जिस्टेंस से, कि ऑल एग्जिस्टेंस इज वर्किंग फॉर मी. So my existence for all, this is my life. Beautiful. This is my mission. This is beautiful. I think in times of divisiveness, in times of, while I know you're very competitive and you talk jokingly about, you know, fair and lovely ko humne aloo vera laga diya, but aapka message is about peaceful coexistence. Aapne religion ki baat ki, ki sare religion ek hai, unka source ek hai. So how do you balance this? Life is all about balance. On one hand, you preach coexistence of every religion, but you are dominating the FMCG space. तो coexistence तो आपने छोड़ा ही नहीं किसी के लिए. देखो ये सच है, मैं oneness, coexistence and harmony इसको मानता हूँ. लेकिन coexistence का मतलब ये तो नहीं है ना कि एक भी इंडियन ब्रांड को खड़ा ही मत होने दो. नहीं, मोदी जी हैं हमारे, बहुत बड़े ब्रांड हैं. अरे भाई वो पॉलिटिकल ब्रांड है ना. ठीक है, कोई एफएमसीजी में भी तो ब्रांड खड़ा होने दो. मैं आप देखो अनुराग जी, आपके लिए सब एक है. आपके लिए ना कोई पक्ष है ना कोई विपक्ष, आप निष्पक्ष हैं. क्योंकि जो है एक्सचेंज फॉर मीडिया
एक बार जोरदार इनके लिए अभिनंदन हो जाए, बहुत पुरुषार्थ करके इन्होंने एक प्रामाणिकता के साथ इस एक कीर्तिमान बनाया है मीडिया के क्षेत्र में। लेकिन मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, कोई यहाँ कॉलगेट से बंधु हो तो नाराज मत होना, आप लोगों ने पहले हमारी दांतों छुड़वाई कि क्या सुबह उठ करके नीम रगड़ते रहते हो, बबूल रगड़ते रहते हो। फिर उन्होंने हमको बोलना शुरू किया ये हिंदुस्तानी जो है सभ्य लोग नहीं है, ये सिविलाइज नहीं है, ये जिसको देखो वो चारकोल नमक हल्दी और ये सरसों का तेल रगड़ते रहते, ये उन्होंने विज्ञापन किया। वो विज्ञापन अभी भी आप नेट पर देख सकते हो। अब ये बोलते हैं क्या तुम्हारे टूथपेस्ट में नमक है? अरे हमारे यहाँ तो नमक की बोरी पड़ी भरी पड़ी है, तू तेरा बता की हाल है। माने अब वो बोल रहे हैं क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है, अब वो वेद शक्ति लेकर के आ रहे हैं। देखो मैं कहता हूँ उन्होंने हमारी परंपरागत जो पद्धति थी दांतों को 100 साल तक कैसे अच्छा रखें, पहले उसको क्रिटिसाइज किया, उसको एक तरह से ख़त्म किया और केवल केमिकल्स परोस दिए। और जब ये मैं आज लोगों को बोलता हूँ कि तुम्हारे जितने भी दांत खराब हैं इसका कारण और कोई नहीं है, तुम्हारे टूथपेस्ट ही है। उन्होंने तुम्हारे दांतों के ऊपर की जो सेंसिटिव लेयर है वो ख़त्म कर दी, पूरा आपके दांतों को प्रकृति से दूर हटा दिया। इससे अच्छा तो मुझे एक 4-5 साल पहले एक बूढ़ा मिला यहाँ राजस्थान के जैसलमेर में, करीब उसकी 90 साल से ज़्यादा उम्र। मैंने बोला बाबा दांत अच्छे हैं? बोला अंगुली दे के देख ले पता लग जाएगा। तो मैंने कहा बाबा कभी दांतों की कभी को पेस्ट किया, कभी को मंजन किया? बोले कभी नहीं किया। इसका मतलब ये नहीं कहता हूँ कि आप जो है दांतों के हाइजीन का ख्याल नहीं रखें, आप यदि कुल्ला अच्छे से कर लेते हो तो आपके दांत अच्छे रहते हैं। तो इस देश में टूथपेस्ट में कोई इंडियन ब्रांड खड़ा ही नहीं हो पाया, थोड़ी बहुत डाबर ने कोशिश की वो अपने मंजन के बाद रेड टूथपेस्ट की, लेकिन वो एक लिमिटेड दायरे में था, एक उसको वो रेस्पेक्ट नहीं मिला जो मिलना चाहिए। टूथपेस्ट माने कोलगेट ही था। आप देखना हमने जो काम किया अपनी जड़ों से जोड़ा और थोड़े दिनों में टूथपेस्ट मतलब दंतकांति हो जाएगा। तो भारतीय ब्रांड क्यों नहीं खड़ा करना? अच्छा लोग बोलते थे टेक्नोलॉजी है, भाई साबुन शैम्पू टूथपेस्ट बनाने में कौन सी टेक्नोलॉजी लगती है? लोगों को बेवकूफ बना रहे थे। अब झूठ कितना बोला आप लोगों ने भी बहुतों ने लगाया होगा। मैं फिर वापस देखो मेरी बात सीधी सीधी होती है, लेकिन कोई मेरे साथ बहस करे, धरती पर एक आदमी बता दे कोई, यूनिलीवर वाले खड़े हो जाएं, चाहे वो और दूसरी पीएनजी वाले आ जाएं, तमाम दुनिया की कंपनियां जो फेयरनेस क्रीम बेचती हैं, एक धरती का आदमी बनाए जो इन्होंने काले से गोरा किया हो, एक पर्सन ले आए, मैं पतंजलि उन्हीं के नाम कर दूंगा पूरी की पूरी पूरी की पूरी पतंजलि। लेकिन झूठ, तो ये झूठ और फ्रेब हमको पसंद नहीं। हमने उनको बोला भाई आप एलोवेरा लगाओ, आपके जो है पिंपल्स रिंकल्स 7 दिन में ख़त्म हो जाते हैं, पिंपल्स कितने ही भयंकर हों अब ख़त्म होते हैं, कोई लगा के देख ले। आपने देखा होगा हमने एलोवेरा के ऊपर मैक्सिमम को स्पेंड किया होगा तो मुश्किल से पहले लाखों में, अब वो समझ लो माने यदि मैं उसको एलोवेरा की परसेंटेज में बोलूँ तो 1% खर्च करके हमने एलोवेरा का करीब 1,000 करोड़ रुपए का ब्रांड खड़ा किया इस देश के अंदर। Fantastic. 1% खर्च करके, आप लोग तो सब मीडिया वाले हो, नया ब्रांड खड़ा करने में स्टार्टिंग में 20% 14-15% औसत है, 20% स्टार्टिंग में एवरेज आपका 14-15% और उसको मेंटेन करने के लिए, और यदि कोई ब्यूटी प्रोडक्ट है तो 10% बिल्कुल कम से कम, और यदि नीचे आओगे तो 5% से नीचे तो जा ही नहीं सकते, नहीं तो खत्म हो जाओगे, बोले जो दिखता वो बिकता है। फिर ये बोले बाबा जी कैसे करते हैं? हम देखो लोग ना कई तरह की फिलॉसफी बताते हैं मीडिया वाले कि इसकी GRP कितनी है, इसकी TRP कितनी है, हमने GRP TRP की फिलॉसफी बदल डाली, हमने उसको एक अलग स्वरूप दिया कि भाई हमको खाली सूचना देनी है, हमने को जो खाली नॉलेज बेस्ड कैंपेन किया, फैक्ट बेस्ड। तो
तो ये हम ये चाहते थे कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की चीज़ें खड़ी हों, हिंदुस्तान के लोगों को बेनिफिट हो, और हिंदुस्तान के लोगों में एक बात दिल में आनी चाहिए कि हम भी ब्रांड क्रिएट कर सकते हैं। Fantastic. बस ये मैं करना चाहता था, उसको कर दिया। अब ये चीज़ आगे बढ़ती रहेगी, और जब ये पूरी दुनिया में छा सकते हैं यूनिलीवर वाले, जब कोलगेट वाले पूरी दुनिया में छा सकते हैं, तो फिर हम हिंदुस्तानी पूरी दुनिया में क्यों नहीं छा सकते। Fantastic. वो करें तो प्रोफेशनलिज्म, हम करें तो कोएग्जिस्टेंस खतरे में पड़ जाता है। नहीं, मेरे को तो बहुत गर्व है कि आप ऐसा कर रहे हैं। मैं आपको एक बताता हूँ कि मैं बैठा बैठा सोच रहा था, मैं किताब के एक आइडिया पे, कि मैं मोदी जी को तो बहुत अच्छे से नहीं जानता, मैं उनको एक बार मिला हूँ, लेकिन एक और मेरे गुरु समझ लीजिए डॉक्टर सुभाष चंद्र है, और वो मुझे 10 साल पहले उन्होंने बोला था, अनुराग अपना ब्रांड बनाओ, गोरों का ब्रांड मत बनाओ। तो मैं सोच रहा था कि आप भी बिल्कुल वैसे बात करते हैं, क्योंकि और तो मैं आपकी फिलॉसफी वाला हूँ, लेकिन अब मुझे समझ आया कि मेरे बाल क्यों उड़े। मैंने शैम्पू यूज़ किया बहुत, दूसरा मैंने शादी की 17 साल से मेरी, तो ये दो कारणों से मेरे बाल उड़ गए। नहीं नहीं नहीं, अपनी पत्नी को ब्लेम मत दो, शैम्पू तक ही रहो। नहीं, ये बात नहीं तो रहे सही भी उड़ जाएंगे। सुधीर जी बहुत तेज ताली बजा रहे हैं। अब मैं एक और आपसे सीरियस क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। आपका जो काम है वो पिछले 30 साल से हो रहा है जी। बहुत लोग सोचते हैं कि ये मोदी सरकार आई है और ये एक नेशनलिज्म का वेव आया है, और एक ये हिंदुत्व और एक इंडियन आइडेंटिटी की एक इनिशिएटिव चल रही है। लोग ये नहीं देखते कि आप 30 साल से इस क्षेत्र में, 15 साल से मैं इंटरेक्ट कर रहा हूँ तजारा वाला जी से, 7-8 साल पहले से मेरी बहन आपके प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही है, बड़ी बहन, और उसके बाल हैं और वो बहुत हेल्दी है। तो ये यू नो वन ऑफ द ग्रेट थिंग्स इज नथिंग सक्सीड्स लाइक सक्सेस, एक कहावत है अंग्रेजी में। यहाँ पे जितने लोग जो लीडर्स हैं, जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, उनको ऑलरेडी आपने बहुत सारे पर्ल्स ऑफ विजडम दिए कि यू नो इफ़ यू मेक योर हॉबी और प्रोफेशन यू डोंट हैव टू वर्क, दूसरा ईश्वर की शक्ति आपके साथ हो, तीसरा हार्ड वर्क, ऐसी और क्या चीज़ें उनको आप कहना चाहेंगे, क्योंकि एक आयाम बदल रहा है, एक नया भारत है, एक नया आयाम है, एक नया कॉन्फिडेंस है हिंदुस्तानियों में और हिंदुस्तान में, आप और क्या 2-4 बातें ऐसी इनको कहना चाहेंगे जो फ्यूचरिस्टिक हैं, जो अगले 3-5 साल में एक नई लहर के रूप में आने वाली है। आपने शैम्पू की बात कही थी, एक दिन मैं फ्लाइट में बैठा हुआ था, मेरे बगल की सीट पे सुभाष घई जी थे, तो मेरा उन्होंने मेरे को बोला, आपने स्वामी जी भजन सुना, गाना सुना कभी, मेरा कर्मा तू मेरा धर्म था, मैंने कहा सुना, बोली आपको पता है किसकी फिल्म आई थी, मैंने कहा मैंने कभी फिल्म नहीं देखी, आप मुझे जानते, मैंने कहा मैं तो कभी आपको देखा नहीं, तो बोले मैं सुभाष घई हूँ और मैंने ये जो है, क्योंकि मैंने भी इस गाने को कई बार गाता हूँ, हम जिएंगे और मरेंगे वतन तेरे लिए, तो हर कर्म अपना करेंगे वतन तेरे लिए, तो बोले ये मेरी फिल्म का गाना है। तो मैंने कहा आप तो बहुत अच्छे आदमी, बोले बाबा जी मेरे बाल जो है काफ़ी झड़ गए थे, वापस आ गए, और इनमें काफ़ी डेंड्रफ था, वो ख़त्म हो गया आपका केश कांति प्रयोग करके। खैर ये तो रोज़ की कहानी है, कितने लोगों के ये गुटखा पान पराग रजनीगंधा खा करके इतने झूठे विज्ञापन, मुंह में रजनीगंधा तो कदमों में दुनिया। अब बताओ, माने आदमी की धरती और खिसक जाए। लेकिन ऐसे ऐसे झूठे विज्ञापन करने वाले, देखो कोई एड गुरु बैठा हो तो मेरी बात से नाराज मत होना, ये देखो देखो ऐसे ऐसे ऐड अच्छी बात नहीं होती। अब मुझे एक कार्यक्रम में बुला लिया, अच्छी बात है कि आपने कोई ऐसा ऐड नहीं लगा रखा यहाँ पर। अब मुझे टाइम्स ऑफ इंडिया नहीं बुला लिया पिछले दिनों, धर्म के ऊपर चर्चा हुई, मैंने आप लिट फेस्ट में गए थे, ठीक है आपने देखा होगा, मीडिया में भी काफ़ी चर्चा का विषय है। मैंने कहा मैं शनि की तो राहु भूत प्रेत ये वास्तु ज्योतिष के जो झूठे चक्कर चला करके लोगों को बहकाते, मैं नहीं मानता। अब उसमें मेरे पीछे वो पूरे समय रजनीगंधा रहा। अब बताओ, लोगों ने मुझे बड़ा क्रिटिसाइज किया, मैंने कहा दुर्भाग्य है हमारे मीडिया वालों को अच्छे स्पॉन्सर भी नहीं मिलते, तो मैं इनको इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि उनको अच्छे स्पॉन्सर्स मिल जाते हैं, जोरदार तालियां हो जाएं इसके लिए भी। और जो है इनको दिल जीतना आता है, तो
मैं एक कलर्स कलर्स हाँ अब बताओ जो है इन्होंने ये कलर्स ने डिस्कवरी ने सकाल ने अब ये तो पूरे तो ऊपर वाले तो तीनों के तो इन्होंने स्वदेशी ही हैं और ये दो का मुझे ज़्यादा पता नहीं है तो वियोन सुभाष जी का जी का इंग्लिश न्यूज़ का चैनल है जी जी वर्ल्ड इज वन नेटवर्क वियोन जी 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 हाँ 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 तो और ये दूसरा वाला निकलोडियन ये कार्टून नेटवर्क वालों का है अच्छा कार्टून है ठीक है तो अच्छी बात है सुभाष जी से मेरा भी पिछले करीब करीब 15 सालों से प्रेम है तो चलिए इसके लिए भी एक बार आभार कि आज स्वदेशी बाबा और स्वदेशी ब्रांड पीछे हैं तो आज कोई क्लैश नहीं है वैसे क्लैश उनसे भी हमारा कोई नहीं है देखो उन सबके लिए मैं बताता हूँ अभी आपको यदि आप ब्रांड खड़ा करना चाहते हो तो आपको मैं कुछ 5-7 सूत्र रूप में क्योंकि व्याख्या बहुत लंबी हो जाएगी यदि आप FMCG में हो हमारी तरह से फूड या कॉस्मेटिक या जो भी पर्सनल केयर है हेयर केयर डेंटल केयर स्किन केयर कोई भी चीज़ हो तो एक तो आप कुछ नया करें यदि आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते तो आप खड़े नहीं हो सकते हमारे से ज़्यादा पैसा था ITC के पास लेकिन वो अपना क्या विवोल और क्या साबुन उन्होंने बनाए वो आज तक खड़े नहीं हो पाए अभी तक भी ITC पिछले 10 सालों में कॉस्मेटिक सारा घाटे में जा रहा है उधर का तमाखू का धुआं इधर उड़ा रहा है तो आप तो शायर भी हो गए नहीं मैं तो ऐसे थोड़ा मजाक ही मूड में बोल रहा था अब उन्होंने डिफ्रेंशिएट किया ही नहीं अब खाली ITC लिखने से आपका साबुन नहीं बिकने वाला पतंजलि का एलोवेरा का साबुन पतंजलि का वो नीम का साबुन पतंजलि का वो हल्दी चंदन वो मुल्तानी मिट्टी का साबुन वो 100 करोड़ रुपए का बिक रहा है ITC से आज हम कम से कम 4-5 गुना ज़्यादा है FMCG में वो जो ITC में खाली आटा ज़्यादा है उसकी भी अभी रोटी बेल देंगे थोड़े दिनों में रोटी बेल तो मैं आपको ये देखो मैं थोड़ा मजाक की मूड में बोल रहा हूँ ऐसा कुछ ITC से हमारा कोई कंपटीशन नहीं है लेकिन मैं आपको ब्रांड के बारे में बता रहा था कि ये कुछ गड़बड़ चल रहा है इधर तो लोग सोच रहे हैं कि बाबा जी बोलते बोलते भी कुछ छोड़ते नहीं है देखो मैं आपको एक सीधी सी बात कहता हूँ आप नया करें तो आपका कुछ वैल्यू मिलेगी आपको तो हमने जैसे आटा दिया हमने तो हमने कहा भाई हमने एक्स्ट्रा फाइबर वाला आटा दिया है वो दिया हमने तो आटा जो है वो आज हमें अपनी कैपेसिटी बढ़ानी पड़ रही है और आप लोगों की जानकारी के लिए 2017 के अंत तक पहुंचते पहुंचते हम लोग करीब पहुंच जाएंगे 40,000 टन पर डे पर और कोशिश होगी हमारी 2017-18 में हम लोग माने अगले साल हम लोग करीब 1,00,000 टन प्रति महीना पहुंच जाएं अभी सॉरी अभी 30,000-40,000 टन पर प्रतिमाह अभी और अगले साल तक करीब 1,00,000 टन प्रतिदिन पर पहुंच जाएंगे तो हम उसके पीछे फिलोसफिकल लॉजिक देते हैं दूसरे अब जैसे अडानी रुचि सोया ये बहुत बड़े ब्रांड थे तेल में और एक भी कंपनी MRP पर तेल बेचने का साहस नहीं कर पाई हमने बेचा और उसमें वैल्यू एडिशन दिया हमने सब लोग जो है रिफाइंड खाओ उससे जो है कोलेस्ट्रोल ट्रांसफैट ये सब नहीं बढ़ेगा अब पूरे वर्ल्ड में रिसर्च हो रहा है हमने उसको आगे लेकर के आए कि सारे वर्ल्ड के साइंटिस्ट अब कह रहे हैं कि आप नेचुरल ऑयल खाओ या घी खाओ और आज मैं आपको बता रहा हूँ आने वाले 3-5 वर्षों में ये रिफाइंड ऑयल का शीर्षासन होने वाला है या अडानी वाले हो या रुचि सेवा वाले हो या कोई भी हो या फॉर्च्यून वाले हो अभी आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता रहा हूं आज हम कच्ची घानी सरसों तेल में देश के नंबर 1 ब्रांड हैं कच्ची घानी सरसों तेल जबकि हमको ये प्रोफेशनली इस बिजनेस में नहीं थे हम तो बाड़िया के बेटे हैं ही नहीं भाई हम तो किसान के बेटे हैं हमको ये बिजनेस के 3-5 नहीं आते हमको बात सीधी सीधी आती है हमने कहा हम आपको जो है कच्ची घानी सरसों का तेल दे रहे हैं तो इसमें कोई मिलावट नहीं है लोग पाम ऑयल मिला के दे रहे थे ये सच्ची बात है हकीकत है
फिर हमने रिफाइंड ऑयल का विकल्प फिजिकल रिफाइंड ऑयल पूरा चेंज कर दिया इंडस्ट्री को. आटा सब बेच रहे थे बिस्किट, हमने कहा बिना मैदा वाला बिस्किट. लोग बेच रहे थे हर हर चीज में हमने वैल्यू एडिशन दिया. लोग माल्ट फूड बेच रहे थे, हमने उसमें ब्राह्मी शंखपुष्पी शतावर मोती पिष्टि ये डाल दिया. हमने उनका बोन वीटा का बैंड बजा दिया, इधर पावर वीटा लॉन्च कर दिया. बोन वीटा और अभी हॉर्लिक्स का भी बैंड बजने वाला है. अभी हम पावर वीटा मिल्क माल्ट और केसर मिल्क माल्ट, वो नया प्रोडक्ट जो वाइट होता है, वो जो है हेल्टिंग, वो अभी हम क्योंकि साउथ में बहुत ज़्यादा बिकता उधर लॉन्च कर दे रहे. मेरा कहने का मतलब आप वैल्यू एडिशन कीजिए. जो ढर्रे पर चीज़ें चल रही है वैसा मत चलिए. ये ढर्रे पर चलते मोदी जी तो क्या प्रधानमंत्री बन जाते हैं. इस देश में जातिवाद और वंशवाद के खिलाफ यदि सबसे बड़ा हथौड़ा किसी ने मारा हो तो मोदी जी ने मारा और वो प्रधानमंत्री बन गए. परंपरागत जो राजनीति चल रही थी वंशवाद की, उसको उखाड़ फेंका. आपको नया करना पड़ेगा किसी भी फील्ड में, पॉलिटिक्स हो, बिजनेस हो, हेल्थ हो. अब सब बाबा 25-50 चेले लेकर के बैठ जाते थे और उनको भगवान से मिलाते थे. अब कोई बाबा पता नहीं क्या क्या बोले, ट्रांसेंडेंट समाधि में चला गया है. फिर बातें करते थे, बोले सोचो कि तुम कैलाश मानसरोवर, अरे धरती पर बैठा है बावड़े, कहाँ कैलाश मानसरोवर. बकवास बातें. बोले तुम बैठे यहाँ, बोले तो कल्पना करो तुम कैलाश मानसरोवर में हो, तुम हिमालय में हो, तुम्हारा संवाद हो रहा है शिव जी से पार्वती से. फालतू की बकवास. योग के नाम पर लोगों ने दुकानें खोल रखी थी, 5-5, 10-10 लोगों का बैठा करके और उल्लू बनाते थे. जब मैंने 50,000 लोगों को योग सिखाना शुरू किया तो सबसे पहले मेरा क्रिटिसाइज करना शुरू किया योगियों ने, और मेरा सबसे पहला विरोध हुआ बाबाओं में, तथाकथित सो कॉल्ड सन्यासियों में, कि ये बाबा कहाँ से आ गया. यही ये जो तो आप अंग्रेजी का शब्द बोलते हो, हमको तो पूरा बोलना भी नहीं आता, डिस्टर्बर, डिसरप्टर. डिसरप्टर कोई फर्क शब्द आने से नहीं आने से कुछ नहीं होता. तो अब वो ये बोले बाबा जो है सबको डिस्टर्ब कर रहा है. अरे मैं किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहा. मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ भैया, मैं इतनी बात कह रहा था भैया. अब बोलते थे ये योग बहुत सावधानी से किया जाता है, इसमें ऐसा है वैसा है, सब इधर उधर की 3-5 कर रहे थे. मैंने कहा भैया फूंक मारो. मैंने कहा भैया जो तगड़ा है वो जोर से मार लो, जो मध्यम वाला है वो मीडियम कर लो, और जो माड़ा वो धीरे धीरे कर लो. मैं रहने से हूँ, मैंने बेरा अब था ना, बेरा सा ना, तो थंबी मारियो. हाँ ये जोर, ये तो ठीक कर लेगा. मैं करता हूँ, मेरे दो दोस्त बैठे हैं, कई बार मॉर्निंग में आते हैं, हफ्ते में 3 दिन मैं करता हूँ. नहीं अभी इन्होंने आज मुझे प्रॉमिस किया है कि अगली बार 3 महीने के बाद जब मुझसे मिलेंगे तो करीब 15-20 किलो वेट कम करके मिलेंगे, इनकी बीवी बड़ी खुश होगी. तो सुनो आपको मैं बात कर रहा था, मैंने लोगों से सीधी सीधी बात कही. लोग कहते थे इससे हानि हो जाएगी. अरे मैंने कहा भैया सांस लेने से मरा कौन आ सकी है बता दो, सांस रुकने से धरती मरती है. बोले जी इससे नुकसान हो जाएगा, ये ऐसे नहीं करना. अरे मैंने कहा भाई सांस सब ऊपर इसे लेते हैं, नीचे से कोई लेता हो तो बता दो तुम. फालतू की बातें, हमने सिंपल सिंपल बात बताई लोगों को, ऐसे सांस लो, ऐसे टांग ऊपर नीचे कर लो, ऐसे ये कमर के लिए ये कर लो, वेट के लिए ये कर लो, बीपी के लिए कर लो, शुगर के लिए कर लो. और इससे पिछले ये पूरे देश में करीब मैंने 5,000 से ज़्यादा बड़े कार्यक्रम किए, करीब 20,00,000 किलोमीटर में पूरे देश में घुमाऊँ. कुछ लोग कहते हैं ये मोदी सरकार आ गई, बाबा आगे बढ़ गए, जो अभी अनुराग बत्रा जी बता रहे थे. देखो भाई हमने ज़मीन पर मेहनत की है 30 सालों से लगातार. और मैं एक ही बात आपको कहता हूँ, जो कर्म है ना उसका फल आपको मिलता है, बाकी सब ये सब भाषणबाजी, सब सोसेबाजी और तमाम तरह के चौचले धरे के धरे रह जाते हैं. हमारे यहाँ चौचले ये हरियाणा का शब्द है कि ये जो तमाम तरह के आदमी इधर उधर ड्रामेबाजी करता है ना, लीपा पोती करता है, इसमें कुछ नहीं रखा, अपना काम करो. तो ब्रांड बनाने के लिए सबसे पहले आपको कुछ नया करना चाहिए, डिफरेंशिएटेड. दूसरी चीज उसमें निरंतरता,
आप जो भी कर रहे हो उसमें निरंतरता चाहिए, तब लोगों का भरोसा पैदा होता है। ये अब अच्छी बात है, कुछ लोग यही सोचते हो कि बाबा तो अचानक एक, अभी पिछले 2 साल पहले तक हमारे कुछ मीडिया के लोग, कुछ FMCG के बड़े बड़े प्रोफेशनल्स बोले पतंजलि तो बुलबुला है, फिर बोले यार ये बुलबुला तो फूटा नहीं, फिर बोले यार ये कुछ थोड़ी सी हवा से तो चली है। अब कहते रहिए तो जिसको हम बुलबुला और हवा समझते थे, ये गुब्बारा समझते थे या हवा समझते थे, ये तो तूफान आ गया कहीं से। देखो आप कुछ भी बोलते रहे, एक बात मैं कहता हूँ, आप निरंतरता से लगे रहिए, निरंतरता, कंटिन्यूटी, उससे आप एक परिणाम तक पहुँचते। एक दिन में भरोसा बाप भी बेटे पर नहीं करता भाई, बाप को अपने बेटे पर विश्वास करने में 25 साल लग जाते हैं, तो भैया आपको भी टाइम तो लगेगा। यदि शॉर्टकट में पहुंच भी गए तो फिर केजरीवाल जी की तरह थोड़ी दिक्कत होगी। माने केजरीवाल जी, उनसे हमारा प्रेम है, वो हमारे शिष्य की तरह मेरे पास शुरू में आए और हमने उनको आशीर्वाद भी दिया शुरू में, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में आदरणीय केजरीवाल जी और आदरणीय अन्ना हजारे जी, इनका दोनों का इंट्रोडक्शन हाथ पकड़ के कराने वाला मैं आदमी था। कोई मैं अपनी पढ़ाई के लिए नहीं कह रहा हूँ कि अच्छे कोच के लिए वो लोग काम कर रहे थे, हम लोग करप्शन, ब्लैक मनी, करप्ट सिस्टम, इसके खिलाफ लड़ रहे थे, तो हमने कहा सब मिलकर के लड़ते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। लेकिन जैसे आज केजरीवाल जी को क्या प्रॉब्लम है, उनको अच्छे जो ट्रस्टफुल आदमी नहीं मिल रहे। आप दुनिया में सब कुछ बना सकते हो लेकिन आदमी बनाने में कम से कम 25-30 साल लगता है। ये मैं आपको इंडस्ट्री की दृष्टि से भी कह रहा हूँ, आपको ट्रस्टफुल लोग लगने मिलने में इंडस्ट्री में भी 15-20-25 साल लग जाते हैं। ये तो हमारे बड़े सौभाग्यशाली हमारे बत्रा जी की, इनको बत्रा जी को नवल जी जैसे और तमाम तरह के लोग मिले हुए हैं जो ट्रस्टफुल है। एक बार इनकी पूरी टीम के लिए अभिनंदन है। ये तो आजकल ट्रस्ट टूट रहा है, बहुत दिक्कत है, प्रॉब्लम वाली बात है। तो निरंतरता, फिर अगली बात है अच्छे व्यक्तियों का सिलेक्शन, अच्छे लोगों का चुनाव। यदि आपने कर लिया तो आपका समझ लो करीब 75% काम हो गया। इसलिए अब बड़े बड़े मैं कंपनियों को देखता हूँ, नेस्ले, यूनिलीवर, PNG, कॉलगेट और बड़ी बड़ी दूसरी ITC, इनके जो प्रमुख लोग हैं वो कभी नीचे वालों से मिलते ही नहीं। मैं अपने यहाँ जिसकी 10 लाख रुपए से ज़्यादा वेतन है उसका इंटरव्यू मैं खुद करता हूँ, पूजा आचार्य बालकृष्ण जी करते हैं, हम दो लोग करते हैं इंटरव्यू। जिसका भी 10 लाख रुपए से ज़्यादा का पैकेज है उसका इंटरव्यू हम लोग खुद करते हैं, क्योंकि आदमी का यदि चयन ठीक नहीं हुआ तो फिर बहुत प्रॉब्लम करेगा। और मैं अपने, यदि आप उसको बिजनेस की दृष्टि से देखो तो जो ZM लेवल के लोग हैं, RM लेवल के लोग हैं, उनसे मंथली रिपोर्ट में खुद लेता हूँ। जोनल मैनेजर, रीजनल मैनेजर, और इनकी खुद मीटिंग लेता हूँ, और जो पूरा मैपिंग है उसको खुद देखता हूँ, क्योंकि यदि मैपिंग ठीक नहीं हुआ उसके बाद में जो बीट प्लान, रूट प्लान ठीक से नहीं बना, वहाँ पर लोगों का सिलेक्शन ठीक से नहीं हुआ और उसका पूरा चेक्स उसके ऊपर नहीं है, कोई अकाउंटेबिलिटी तय नहीं हुई है, तो आप जो है पैसा पानी की तरह बहाते रहो, कुछ आपको उससे आउटपुट नहीं मिलेगा, रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो आप यदि आप रिटेलिंग के बिजनेस में हो तो मैपिंग आपको खुद आनी चाहिए। प्रोफेशनल्स ठीक है वो करके दे देंगे आपको, कोई भी आप एक प्रोफेशनल को लगाओ पूरा हिंदुस्तान का मैपिंग बना करके दे देगा, वो अलग अलग सोर्स से अलग अलग जो है उनको आंकड़े मिल जाते हैं, सारे जो है मार्केट साइज मिल जाता है, अलग अलग प्रकार की स्टडी उसमें सारी मिल जाती हैं आपको, जो है कितना पैन इंडिया जो है ये अलग अलग चीज़ों का प्रोडक्ट का जो है मार्केट शेयर है, उसमें किस किस तरह से आप अपना उसमें घुस सकते हो, ये सब बता देगा, लेकिन आपको खुद आना चाहिए। तो मैपिंग यदि आपकी करेक्ट हो गई और उस मैपिंग के अकॉर्डिंग मैन पावर का रिक्रूटमेंट ठीक से हो गया आपका, और यदि आपने उसको ठीक से अलाइन करके, मैं कहता हूँ डेली क्लोजिंग, मैं डेली क्लोजिंग पर काम करता हूँ, ये वीकली मंथली क्लोजिंग जो लोग करते हैं वो कभी आगे नहीं बढ़ सकते। Fantastic. क्योंकि यदि आप वीकली क्लोजिंग, डेली क्लोजिंग नहीं करेंगे तो आप कभी भी वीकली आप कोई अचीव नहीं कर सकते, और यदि आपने डेली और वीकली आपने क्लोजिंग नहीं की
तो आप मंथली कुछ अचीव नहीं कर सकते। फिर कहते हैं जी हमने मेहनत तो बहुत की, क्या करें जी रिजल्ट नहीं आए। बोर्ड रूम में बैठ करके फिर चाय पीते रहो, ईटिंग मीटिंग चीटिंग चलती रहेगी, ईटिंग मीटिंग चीटिंग। आपको खुद डेली क्लोजिंग पर काम करना पड़ेगा। टाइम एंड टारगेट बेस्ड जो आपको परफॉर्म करके नहीं देता है, उसको दान दक्षिणा दे करके तिलक करके विदा कर दीजिए। ठीक है, हमारे यहाँ भी बहुत से लोग आ जाते हैं, बड़े प्रेम से हम भी रख भी देते हैं, हम कहते हैं भैया कुछ और कुछ चाहिए तो लेकर के जा आप यहाँ से, क्योंकि जो परफॉर्मर नहीं है वो खुद भी कुछ नहीं करेगा, जिस ऑर्गेनाइजेशन में रहेगा उसको भी गड्ढे में डालेगा। पॉलिटिक्स हो, बिजनेस हो, स्पिरिचुअल रिलीजियस फील्ड हो, कहीं पर भी जो परफॉर्मर नहीं है ना वो कुछ नहीं कर सकता। इसलिए ये कुछ खास बातें हैं। बाकी ब्रांड बनाने के लिए एक दो बातें और बोल देता हूँ आपको, ना कंप्रोमाइज नहीं करना होता है। चाहे 1 करोड़ का नुकसान हो आपको, चाहे 10 करोड़ का हो, चाहे 50 करोड़ का भी नुकसान हो जाए, कभी भी कंप्रोमाइज नहीं करना किसी भी तरह की चीज़ से। कई बार आपको कॉस्ट ज़्यादा लग जाती है, आपको क्वालिटी जो चेक्स हैं उसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए, रॉ मटेरियल में कोई कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए। और माने जो आपका जो पॉलिसी है, प्रिंसिपल्स हैं, नॉर्म्स हैं, गवर्नमेंट नॉर्म बनाती रहे, मैं गवर्नमेंट के नॉर्म्स को कभी भी गांठता ही नहीं, उससे ज़्यादा एडवांस चलता हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि उसका अतिक्रमण करता हूँ, गवर्नमेंट जहाँ पर खड़ी है उससे 10 कदम आगे चलो। आप अपने उस पर रहोगे तो आप ब्रांड बना पाओगे। ये कुछ 5-7 बातें जो मेरे दिमाग में थी आपको। Fantastic. I think it's a, though I went to a business school, but I got, मेरा तब हुआ था, पहला साल था उस business school का, गलती हो गई इनसे, उन्होंने मुझको भर्ती कर लिया। But I must tell you, there is a group of Harvard Business School club professionals there, senior leaders from the US somewhere in the audience. I'm sure they'll take back your management lessons. We could go on talking to you, आपको सुनने में इतना मजा आ रहा है और मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, बट मैं आपसे 3 सवाल सीधे सीधे सवाल पूछता हूँ। यहाँ सुधीर मिश्रा जी बैठे हैं, ये हमारे भारत के बहुत बड़े लॉयर हैं, बट इन्होंने एनवायरनमेंट के क्षेत्र में बहुत काम किया है, एयर क्वालिटी के, और ये भी 5-7 साल से मुहिम कर रहे हैं। आपकी अभी संस्था के साथ भी इन्होंने विज्ञान भारती के साथ काफ़ी एक सेमिनार किया ये एनवायरनमेंट की, एयर पॉल्यूशन से पहले। एक ये बहुत बड़ा एरिया, बिकॉज श्वास की बात करते हैं, सांस की बात करते हैं, एयर क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए बाबा रामदेव क्या करेंगे, पतंजलि क्या करेगा? देखिए, एक तो हमने किया है कि आने वाले 2-3 सालों में पतंजलि में हम बाहर से कोई भी एनर्जी के लेवल पर कोई भी बाहर से हम इलेक्ट्रिसिटी नहीं लेंगे। 100% हमारे सभी प्लांट्स में हम सोलर एनर्जी से अपने प्लांट को चलाएंगे, और उसमें जो सरप्लस हमारी इलेक्ट्रिसिटी होगी उसको हम गवर्नमेंट को भेज देंगे। फैंटास्टिक, एक काम तो ये कर रहे हैं। दूसरा, हम ये मानते हैं कि ये धरती हमारी बनाई हुई नहीं है, ये हवा हम नहीं बनाते हैं, और मनुष्य से धरती का सबसे श्रेष्ठ, द ह्यूमन बींग इज अल्टीमेट क्रिएशन ऑफ ऑलमाइटी एंड हिज रेस्पॉन्सिबिलिटी। उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी इतनी बड़ी है कि इस पूरे अस्तित्व के बारे में मनुष्य के अलावा कोई सोच नहीं सकता। लेकिन दुर्भाग्य, ये धरती बने करीब 1,96,83,118 वर्ष हो गए, करीब 200 करोड़ वर्ष हो गए इस धरती को बने हुए। 200 करोड़ वर्षों में ये धरती इतनी दूषित नहीं हुई जितनी पिछले 200 सालों में हो गई, और ये सारा का सारा मनुष्य की गलतियों के कारण से। तो हम ये सोचते हैं कि हम इस धरती के सबसे जिम्मेदार मनुष्य हैं, प्राणी हैं, तो हमारा दायित्व है कि हम जो भी कुछ करें वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली करें। तो हम, मैंने पहले कार्बन वाला आपको बताया कि हम ये बिजली ऐसे, दूसरा जो भी मैक्सिमम हमारे बायो प्रोडक्ट्स के रूप में हम उनको यूज़ कर लेते हैं, जो भी हमारे यहाँ पर वेस्ट जनरेट होता है, जैसे हमारे फैक्ट्रियों में जैसे हम भस्म बनाते हैं और दूसरे उसमें उपलों का प्रयोग करते हैं, कुछ हमारे एस्टेक निकालते हैं तो उसमें फिर वो बच जाता है, उसका वेस्ट बच जाता है, तो उसको हम ब्रिक्स बना करके
और फिर उसमें से जो राख बनता उसका हमने डिशवाश बार बना दिया, तो इस समय देश का सबसे फेमस डिशवाश बार बन गया। मैं अब मेरा एक बी स्कूल का ग्रुप है और कई अपने क्लासमेट्स को इनवाइट कर रहा था, तो कुछ ने पूछ लिया कौन विनर है, तो मैंने उनसे पूछा आप बताओ, तो एंड देन डिबेट शुरू हो जाती है हिंदुस्तान में हर चीज पे। तो लेकिन उसमें से तीन मेरे दोस्तों ने बोला कि वी बिलीव दैट द डिशवाश बार पतंजलि अमेजिंग। हम आपकी जानकारी के लिए हम लोग एक दो, हो सकता है एक दो साल के अंदर जितने भी डिशवाश बार हैं एमएनसीज के, बीम से लेकर के और तमाम दूसरी तरह के, वो सबको पतंजलि बीट कर देगा। फैंटास्टिक। अच्छा, और जो एनवायरनमेंट के बारे में तीसरी बात हमने ये की है कि हम लोग खुद हर वर्ष लाखों पेड़ लगाते हैं। बहुत बहुत इम्पोर्टेंट। और अपने क्योंकि हमारे पास करीब, क्योंकि मैं मेरा मूल कर्म है वो योग और कर्मयोग है, तो 600 जिलों में 5000 तहसीलों में 1,00,000 से ज़्यादा गांव में हमारा संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, लाखों हमारे वॉलेंटियर्स हैं। तो हमारे पूज्य आचार्य बागशन जी के जन्मदिन पर हम लोग जो है 4 अगस्त को पूरे देश भर में हम ये लोग वृक्षारोपण का काम करते हैं। वेरी गुड। मैं दूसरा, आप बिकॉज योग की बात करते हैं, फिटनेस की बात करते हैं, इतना बड़ा देश है बट हम ओलंपिक्स में मेडल नहीं ला पाए हैं, और हमारे बहुत ही अभी जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, आई थिंक विद द प्राइम मिनिस्टर लीडरशिप एंड द स्पोर्ट्स मैन बीइंग आर्मी राज्यवर्धन राठौड़ जी, उनसे मेरे को होप लगता है। तो आप खेल में ओलंपिक मेडल्स और खेल की भावना को, और हम ओलंपिक मेडल्स जीते क्योंकि वो एक एक्सीलेंस का प्रतीक है, ये नहीं कि हम क्या आप हम भारत को ना महाशक्ति, परम वैभवशाली, सुपर पावर, ये शब्दों का प्रयोग करते हैं कि हम बनाना चाहते हैं। कैसे भाई? भारत मीडिया में भी महाशक्ति बने, ये तो पहली बार जो है वियोन, ये सुभाष जी ने सोच लिया कि कोई इंटरनेशनल लेवल पर भारत का कोई मीडिया होना चाहिए। हम इंटरनेशनल लेवल पर एक कोई हमारा न्यूज चैनल बता दो, सब वही क्या है बीबीसी और वही सीएनएन, माफ़ करना किसी के साथ यहाँ कोलैबोरेशन भी हो वो तो कोई दिक्कत नहीं है, वो हमारे इन्हीं के साथ है तो उसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया तो हम बना ही नहीं पाए। मीडिया में भी हमें सुपर पावर बनना है, हमें एग्रीकल्चर में भी सुपर पावर बनना है, हमें इंडस्ट्री में भी सुपर पावर बनना है, हमें पॉलिटिक्स में भी सुपर पावर बनना है, हमें एजुकेशन में भी सुपर पावर बनना है, हमें हेल्थ में भी सुपर पावर बनना है, हमें फिटनेस में भी सुपर पावर बनना है। जो शाम होते होते बच्चे बर्गर पिज़्ज़ा खाएं और दारू पी करके और वाइन पी करके सो जाएं और फिर कहें बाबा इस वाइन में तो बड़े गुण हैं, मैंने कहा क्या है बेटा इसमें, बोले इसमें अंगूर का रस है, मैंने कहा फिर साबुत ही खा लेना, सड़ा के क्यों खा रहा है बावड़े। तो मैं आपको बात ही कह रहा हूँ कि हम भारत को सुपर पावर बनाना चाहते हैं, तो भाई सुपर पावर एक चीज से नहीं बनेगा भारत, सुपर पावर मतलब आपको कलेक्टिव, उसको कलेक्टिव वे में सोचना पड़ेगा, इंक्लूसिव वे में सोचना पड़ेगा, तो होलिस्टिक वे में सोचना पड़ेगा कि कैसे भारत सुपर पावर बनेगा। तो इसमें मैंने तो सोचा है कि इसमें हो सकता है 5-7 साल लग जाएंगे, शुरू कर दिया हमने काम, कि देश का बिना सरकारी सहायता के एक इतना बड़ा कैंपस तैयार किया जाए जहां गांव के गरीब बच्चों से लेकर के, क्योंकि अमरियों के बच्चे तो ज़्यादा खेल नहीं सकते, वैसे ही ये पिलपिले होते हैं। हाँ जी, कमजोर पिलपिले, कमजोर मतलब थोड़ा सा कहीं से उसको जरा सा हल्का सा सहारा दे दो तो गया काम से, ऐसा नहीं। जो टैलेंट है ना वो हमारे गरीब फैमिली से, मिडिल फैमिली से, हॉकी देखिए उड़ीसा में ट्राइबल बच्चों ने सबसे, तो हम एक ऐसा देश के अंदर खेल के लिए एक ऐसी फैसिलिटी क्रिएट करना चाहते हैं और एजुकेशन के लिए, जहां करीब करीब 1,00,000 बच्चों को हम रेसिडेंशियल एकोमोडेशन प्रोवाइड करा सकें और वर्ल्ड का सबसे बड़ा खेल का एकेडमी हम क्रिएट कर सकें, और ये करने वाले हैं पतंजलि की तरफ से कि पतंजलि कम से कम 100 से ज़्यादा गोल्ड मेडल लेकर के आए, जब भी चाहे ओलंपिक हो या दूसरे। फैंटास्टिक। माय लास्ट क्वेश्चन एंड वी विल टेक सम। देखिए, आप अभी फेसबुक के ऑफिस गए कुछ दिन पहले, और उस दिन फेसबुक लाइव में 13,00,000 लोग, पता नहीं काफी, वो बोल रहे थे कि आज तक कभी हुए नहीं। लाइए, तो बाबा रामदेव एक मीडिया है, अगर बाबा रामदेव कुछ ट्वीट करें या तिजारा वाला जी करें आपके बिहाफ पे, व्हाई डू यू नीड मीडिया?
बिकॉज आप अपने आप में इतना बड़ा ब्रांड है, एक आपकी मास लेवल से लेके आज हर तरह के घर में आपकी एक ट्रस्ट है. आपने दो चीज़ों पे फोकस किया अपने पिछले भाषणों में, ट्रस्ट और टर्नओवर. ट्रस्ट है तो आपको मीडिया की क्यों ज़रूरत है? क्या आप मीडिया की ज़रूरत समझ रहे हैं? देखो करीब फेसबुक और ट्विटर पर मुझसे आप लोग भी, वैसे तो मेरा अकाउंट नहीं है लेकिन ये अकाउंट ज़रूर है, तो आप इसको मुझे फॉलो कर सकते हैं, तो हम आपस में इसको आगे बढ़ा सकते हैं. तो करीब 1 करोड़ से ज़्यादा लोग मेरे पास फेसबुक ट्विटर पर जुड़े हुए हैं, और ये ऐसे सहज रूप से, मैंने इसमें कोई खरीद फरोख्त नहीं की. ऑर्गेनिक है पूरा. वैसे ही पतंजलि पूरा ऑर्गेनिक है. तो बाबा जी, अमेरिका में सबसे बड़ा स्टारबक्स में बिकने वाला ड्रिंक इस टर्मरिक लाते, दूध में हल्दी डाल करके, वो पता नहीं अब गोल्डन मिल्क बोल रहे हैं उसको. अब सुनो, हमने रिलीजियस मीडिया में, धार्मिक स्पिरिचुअल मीडिया में आस्था, आस्था भजन, फिर अभी वैदिक, संस्कार, सत्संग, अरिहंत, 6 हमारे चैनल हैं. माने पूरा जो स्पिरिचुअल रिलीजियस मीडिया है, यदि हमारे पास में उसके नंबर 80 हैं तो 20 में बाकी सारे हैं. हमने उस चीज़ को किया. मैंने कभी भी न्यूज़ चैनल बनाने के लिए इसे नहीं सोची, एक न्यूज़ चैनल बना तो बाकी जो है सब मुँह फुला के बैठ जाएंगे. मैंने कहा ये नई पंचायत शुरू हो जाएगी, इसलिए मैंने जानबूझ के कि न्यूज़ चैनल नहीं बनाया, मैं खुद बना सकता था. जानबूझ करके हमने अखबार भी नहीं शुरू किया. अपना अखबार शुरू करते तो दूसरा अपनी कोई खबर छापता ही नहीं. तो हमने जानबूझ करके प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं बनाया. और जो है हम ये चाहते हैं, कोएग्जिस्टेंस वाले हैं तो सब कुछ हम ही करने लगे, तो मीडिया फॉर एक्सचेंज और बाकी सब चैनल क्या करेंगे. तो भारतीय परिप्रेक्ष्य में, भारतीय परिप्रेक्ष्य में हम कोएग्जिस्टेंस को 100% सपोर्ट करते हैं. और ये सच है कि हमने काफ़ी, मतलब ये कोई बड़ाई के लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन काफ़ी मीडिया हाउसेस को हमने बैंक करप्ट होने से बचाया है. या सो एट दिस पॉजिटिव नोट, आई एम एन ऑप्टिमिस्ट, आई लुक एट इट वेरी पॉजिटिवली. आई लाइक टू गेट सम क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंस. आई वो यस, वी विल कम टू यू. शॉर्ट क्वेश्चन, अदरवाइज आई एम फ्रॉम हरियाणा, आई कैन बी वेरी रूड. But I would ask, if Dr. Velumani is still here, I would want you to ask a question. Can we get a mic to Dr. Velumani of Thyrocare? He's built another brand, Indian brand. Badai ho, Baba ji. Badai ho. Namaste ji. Namaste ji. Aisa sunne mein bahut bar aaya hai ki dar ke aage jeet hai. Main aapse ye poochna chahta hoon, kya jeet ka aage bhi डर है क्या? क्या बात है, बड़ा क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन. देखो मैंने देखा है, जो सक्सेसफुल लोग होते हैं ना, बहुत डरते रहते हैं. मैं इतनी बड़ी ऊंचाई पर पहुंच गया, कहीं गिर तो नहीं जाऊंगा. पॉलिटिक्स में जो कोई प्रधानमंत्री बन जाता है, सोचता है कहीं हट तो नहीं जाऊंगा. कोई स्टार्स में ऊपर पहुंच जाता, कहीं मेरे गर्दिश में तो नहीं आ जाएंगे सितारे. देखो एक बात मैं कहता हूं, जीत के आगे कोई डर नहीं है. बस एक बात आपके अंदर होनी चाहिए कि मैं अपना काम पूरी प्रामाणिकता से करूंगा, उसके बाद क्या परिणाम आएगा उसकी मुझे परवाह नहीं है. मैं इसको फॉलो करता हूँ. कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन. इसका मतलब ये नहीं कि जो हुआ अच्छा हुआ, जो होगा वो भी अच्छा ही होगा, जो हो रहा है वो भी अच्छा ही हो रहा है, और ये पड़ा पड़ा सो रहा है, ये गीता नहीं है. अपनी मेहनत पूरी डालो, उसके बाद जो हो होने दो, क्या फर्क पड़ता है. आपने अपना काम पूरा कर दिया, तो इसलिए जीत के आगे जीत ही है. थैंक यू, ब्यूटीफुल आंसर द यंग मैन देयर. प्रणाम बाबा जी, बहुत बधाई हो. मेरा नाम विवेक है और मैं आपकी तरह एक एंटरप्रेन्योर हूँ. बहुत अच्छी बात. कुछ स्वदेशी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ. अरे कुछ नहीं, बहुत कुछ बनाइए. आप, मैं पतंजलि को काफ़ी क्लोजली फॉलो करता हूं, और मैंने पढ़ा है कि आपके कॉस्ट बहुत लो हैं. जो भी ऑपरेशंस आप करते हैं, आपके कॉस्ट बहुत कम है, लेकिन टीवी में तीसरा या चौथा विज्ञापन तो पतंजलि का रहता है. उसकी स्ट्रेटेजी है. वो भी एक स्ट्रेटेजी है. दे आर द बेस्ट बायर ऑफ मीडिया, आई कैन टेल यू. बेस्ट ROI. सेकंड, देयर इज नो ब्रांड एंबेसडर कॉस्ट. वो तो फ्री है, बाबा जी लगाते नहीं है बैलेंस शीट पे. देखो हम एक तो
बहुत हाई कॉस्ट की फिल्में नहीं बनाते. जैसे आज कोई विज्ञापन बनाते हैं एमएनसीज, तो उनके 10 से 15 करोड़ तो एक विज्ञापन पर लग जाता है. मैं तो 5 मिनट में विज्ञापन बना दूं, 5 मिनट में. तो ये है, क्योंकि मुझे तो मैसेज कन्वे करना है ना, मुझे को ना डांस डूंस तो करना नहीं है. तो आर यू आस्किंग हिज कॉस्ट? एक तो कॉस्ट ये कम है कि उनका विज्ञापन बनता है 15 करोड़ में, और मेरा विज्ञापन कोई बहुत बड़ी फिल्म बने तो लगेंगे 15 लाख 20 लाख मैक्सिमम. कोई अपवाद, कोई 1-2 मिनट की बड़ी फिल्म बन गई तो थोड़े से जो है ज़्यादा लग गए. बाकी एवरेज कॉस्ट मेरे एक बार का कोई 10-20 सेकंड का कोई जो है ऐड होता है तो 10-20 हज़ार में बन जाता है. दूसरा, हम लोग जो है ना, जो हमारा एक बात तो आपको सबको भी बताना चाहता हूँ, जो परचेजिंग डिपार्टमेंट है ना, उसके ऊपर 100% हमारा कंट्रोल है. उसमें हमारे इतने ट्रस्टफुल आदमी हैं, 1 रुपए का भी कोई हेराफेरी नहीं कर सकता. सबसे ज़्यादा कोई बेईमान डिपार्टमेंट कोई प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर में होता है तो ये परचेजिंग वाला होता है. तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोल रखना चाहिए. जो अपना रखते हो तो अच्छी बात है, सबको बेईमान भी मत मानना, ऐसी बात नहीं है, लेकिन आपको कंट्रोल रखना चाहिए. क्योंकि लोग ज़बरदस्ती 2-2% दे के चले जाते हैं, हमारे यहाँ लोगों को बिगाड़ते हैं. कोई सोना दे जाता है, कोई और कुछ दे देता है, बिना पूछे बैंक अकाउंट पूछ के बैंक में पैसा ट्रांसफ़र करवा देते हैं लोग. बहुत खतरनाक करा देते हैं आजकल. हाँ. तो ये इन ऐसे कुछ चीज़ों से आपको सीखना पड़ेगा. कुछ पूछ रहे थे विवेक, तो लो कॉस्ट के बहुत से हेतु हैं. अब जैसे मैं हूँ, अब पूज्य आचार्य बाक्षण जी और स्वामी रामदेव तुम्हारे सामने दोनों बैठे हैं, हम लोग तो विदाउट सैलरी वाले हैं. एक सीईओ की तरह, मेरा जैसा सीईओ किसी को मिल जाए साहब. चीफ एनर्जी ऑफिसर, आपकी तो ऊर्जा इतनी है. तो अब वो कितना पैसा दे देगा? आज मैं यदि यूनिलीवर को कह दूं कि भाई ठीक है मैं तुम्हारा बनने के लिए तैयार हूं, तो मुझे तो कुछ भी दे देंगे वो. तो हमारा लो कॉस्ट तो इसीलिए ना, स्वामी रामदेव 1 रुपए नहीं लेता, आचार्य बाक्षण 1 रुपए नहीं लेते, तो खाली कॉस्ट बच गई नीचे वालों की, मैनेजर्स की, वो कुछ नहीं लगती है, सब हो जाता है. नहीं, आपने उत्तर दे दिया बाबा जी. मेरा सवाल यही था कि जो आप सैलरी इतनी ज़्यादा देते नहीं, आपकी. अरे सैलरी देते हैं जिनको जितनी चाहिए. हमारे यहाँ सैलरी 10 लाख रुपए से लेकर के 1 करोड़ तक की हाईएस्ट है इस समय. एक को अभी 1.5 करोड़ दिया है. Vivek, he's correct. Yes, sir. Can we get a mic to him quickly while the mic goes? Do you want? उधर दे दो भैया. बाबा जी प्रणाम. मेरा नाम है अफजल मोदक. दो सवाल पूछूंगा आपसे. जी. एक तो ये बिटकॉइन क्या चीज आपके दिमाग में है? बिटकॉइन से आप पतंजलि का व्यवहार कर सकते हैं? अरे बिटकॉइन तो बड़ी खतरनाक है, मुझे एक दिन बताया किसी ने. ये तो इसका कोई अता पता ही नहीं है, वो फिर भी चल रही है. कितने सही तरीके से ये अफजल मोदक जी हैं. जी अफजल जी. हां अच्छा, मतलब वैसा है ये जी की फाइनेंशियल सर्विसेज का बिजनेस ग्लोबली चलाते थे. जी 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 अफजल भाई आजकल रिटायर है, जॉब कर सकते हैं. लेकिन जो भी है, सेकंड क्वेश्चन, ये जो वर्ल्ड ऑर्डर जो चेंज हो रहा है, जो भी है डिसीशन है, जिसमें 8 कंट्री है या 20 कंट्री है, इसके बारे में आपका क्या विचार है कि ये जो वर्ल्ड नियम कहीं मीटिंग में बन के जो चल रहा है, उसको कैसे सुधारा जा सकता है? एक, दुनिया में बहुत करप्ट है पॉलिटिकल पावर. दूसरा, बहुत करप्ट है कॉरपोरेट्स. और तीसरे, बहुत करप्ट है ये मिलिट्री पावर वाले लोग. Media is saved. Thank God. ये इतने खतरनाक लोग हैं, ये मिल करके इस तरह से पूरे दुनिया को ध्वस्त करने की योजनाएं बनाते हैं. इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ, राजनीतिक ताकत से ज़्यादा नैतिक ताकत होनी चाहिए. वो जो है मोरल पावर, हम किसी भी सोसाइटी में जब तक बना के नहीं रखेंगे तो ये लोग क्रश कर देंगे पूरी दुनिया को. अब जैसे फॉर एग्जांपल, अभी इस समय लोग जो है उत्तर कौन सा वो किम जोंग कहाँ है, नॉर्थ कोरिया को बहुत क्रिटिसाइज कर रहे हैं. ये नॉर्थ कोरिया, उसने मिलिट्री पावर अपनी बढ़ा कर रखी हुई है. ये अमेरिका वाला कौन से कम बदमाश है? ये सब ये सेम है ये सब. ये मिलिट्री पावर जब आउट ऑफ कंट्रोल होती है तो विश्व वर्ल्ड वार होता है. फिर इसके बाद आप ये जितने भी दुनिया के जो बड़े बड़े कॉरपोरेट्स हैं, ये
और इनकी साठगांठ हो जाती है फिर पॉलिटिकल पावर्स के साथ में एक दूसरे की हेल्प करते हैं। अमेरिका का प्रेसिडेंट तो सीधे तौर पर कंपनियों को इंडोर्स करता है, उनको प्रोटेक्ट करता है डिफरेंट नेशंस के अंदर जा करके। इसलिए ये बड़ी भयंकर तिकड़ी है। इसलिए मैं सोचता हूँ कि मैं इस इकोनॉमिक पावर से ज़्यादा, कॉरपोरेट पावर से, पॉलिटिकल या आर्मी पावर से ज़्यादा मैं स्पिरिचुअल पावर को मानता हूँ, और उसी के आधार पर ये दुनिया आगे बढ़ेगी। थैंक यू। We'll take one question, and Sam, I would, if would you do have, he commented on ITC, would you like to ask him a question? Baba ji, mera saubhagya hai, main aapse baat kar raha hu, aur ye impact person of the year aapko jo mila hai, uske, I think impact person of the year ka, you know, garima badh gaya hai. Mera question ye hai, kahan hai garima? Namaste, kya naam beta aapka? Mahesh Gupta hai mera naam. Ji. Baba ji, mujhe lagta hai ki aap India ke greatest marketer ho. तो ये आप हो या मोदी जी हो? देखो, मोदी जी इस देश के बहुत बड़े इंस्पिरेशन हैं, और राजनीतिक तौर पर तो उन्होंने असंभव को संभव करके दिखाया ही है। वो भारतीयता की जड़ों से जुड़े हुए हैं, इसलिए मैं मोदी जी से प्रेम करता हूँ, और कोई इसके पीछे मेरा कोई पॉलिटिकल एम्बिशन नहीं है। जी बेटा, बाबा जी, मेरा ये क्वेश्चन है कि आपको जो ये मार्केटिंग है, ये इनबॉर्न टैलेंट है, आपको आपकी इंस्पिरेशन और आपकी लर्निंग्स कहाँ से आती है? हम सब यहाँ बड़े बड़े स्कूलों में गए हैं, 20 स्कूल्स में, लेकिन आपको जो ये मार्केटिंग के आइडियाज आते हैं, आपने इतना बड़ा पतंजलि का एम्पायर खड़ा किया है, इतनी देर से आप क्या कर रहे, सो रहे थे? नहीं नहीं, मुझे ये जानना है, ठीक है ना? ठीक पूछ रहा, ठीक पूछ रहा। अच्छा अच्छा, बच्चा, इसको समझने दो। उनका इंस्पिरेशन कहाँ है, उनका लर्निंग कहाँ से आता है? तो पहली बात तो यह है कि देखो, मैं सबको एक बात कहता हूँ, बाहर के आइडियाज हैं, ठीक है, लेकिन अल्टीमेट आइडिया आपको यहाँ से आता है, ठीक है, यहाँ से, अपने पास से। एक बात तो आपको बहुत बड़ी कह रहा हूँ, आपको दुनिया की कोई भी चीज़ खोजनी है तो सबसे पहले अपने भीतर से शुरू करो, स्वयं से शुरुआत करो। फिर मेरा इंस्पिरेशन ये है, मैं सुबह जल्दी उठता हूँ, और सुबह उठते ही सबसे पहले धरती माता को ऐसे, ये मैं जो रियलिस्टिक वे में करता हूँ, सुबह उठते ही सबसे पहले ऐसे धरती माता को प्रणाम करता हूँ, माता भूमि पुत्रोऽहं पृथिव्याः, ये धरती मेरी माँ है, और मैं भारत माता का बेटा हूँ, मैं ऋषियों की संतान हूँ, भगवान की संतान हूँ, मैं अंतिम श्वास तक कोई भी ऐसा काम नहीं करूंगा जिससे कि मेरी भारत माता बदनाम हो। Beautiful. ये मेरा इंस्पिरेशन है, और इसी इंस्पिरेशन से मैं दिन भर काम करता हूँ। कि जैसे किसी को प्राइड होता है ना कि मैं प्रेसिडेंट का बेटा हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर का बेटा हूँ, मैं कोई बहुत बड़े कॉर्पोरेट हाउस का उसको चलाने वाला आदमी हूँ, तो मैं कहता हूँ मैं भगवान का बेटा हूँ, और मेरे भगवान से बड़ा और कोई नहीं है दुनिया में। मैं किसी को गांठता नहीं हूँ, मैं हरियाणा का आदमी हूँ, मैं किसी को गांठता नहीं हूँ, मैं किसी को, सबको आदर देता हूँ, लेकिन कोई अपनी ऐंठ में है तो उसमें मैं किसी को इस रूप में नहीं समझता कि कोई अपने आप को बहुत बड़ा समझता हो। अरे, मेरा भगवान सबसे बड़ा है, मेरे भगवान से ज़्यादा बलवान, गुणवान, धनवान, महान कोई नहीं है। तो बस इस इंस्पिरेशन के साथ भगवान को अपने आँखों के सामने रख करके जीता। ऐसे तो इनसे हम अगले 3 घंटे वार्तालाप करते रहेंगे, मुझे नींद आ सकती है, इनको नहीं आएगी, क्योंकि इन ऊर्जा इतनी है। But I'll take one last question from somebody. Yes, we'll allow you. Paresh. Can we get a mic to Paresh? आपने लेडीज को तो एक को भी मौका नहीं दिया। मैंने तो सर, मैं वो उधर सविता, सविता भी खड़ी है, चलो चलो, एक सविता मेड दिस मूवी कॉल्ड, उसको बैन कर दो बहुत देर से, शी प्रॉमिस मी अ रोल इन द नेक्स्ट मूवी, आई होप शी रिमेंबर्स इट। अच्छा बाबा जी, मेरा एक सवाल है आपसे। आपने देखा होगा कि आपके साथ में 7 लोग थे, जिन सारे पुरुष हैं, जिनकी नॉमिनेशन हुआ है, और हमारे देश की महिला कहाँ कहाँ से पहुँच गई हैं। अगर आपको आज रात को एक महिला को अगर नॉमिनेट करना हो पर्सन ऑफ द ईयर 2018 के लिए, आप किसको देंगे? दरअसल देखो, मुझे ही नहीं पता था कि ये मुझे सेलेक्ट कर रहे हैं। अब महिलाओं के बारे में थोड़ा मैं कम सोचता हूँ, उसके लिए किसी राम रहीम जैसे बाबा से पूछना पड़ेगा। नहीं सर, कोई तो होगा जो आपके, मतलब आपके नंबर टू जो मार्केटिंग वाले होंगे, आपके, आप तो नंबर वन हो, किसी के तो आप सच में दिल में सनी लियोनी। ये कौन है? ये नहीं, देखिए क्लियरली नहीं सोचते। जोक्स अबाउट, आई थिंक सविता वांट्स, बट आई मस्ट से ऑलमोस्ट, आपने जवाब नहीं दिया ना बाबा जी। आपका कोर्स तो कोई तो होगा, आप इतने मैगजीन पढ़ते हो, सारे बैंकों के सीईओ भी सारे महिला हैं, कोई ना कोई तो होगा आपके जहन में। मार्केटिंग और मीडिया में तो सारे महिलाएं ही भरी हुई हैं, तो कोई तो आपके जहन में होगा।
But I must say, I just want to say this. Some of my friends, some people who I look up to, like Amit Khanna, they said, you know... Anurag ji, aap agle saal na, thoda idhar bhi drishti daalo. Bilkul. Bilkul. Patni dwara pratadit aadmi to nahi ho na? No, nahi. I have a beautiful, lovely wife. तो आप जो है ना अगली बार अपनी टीम को ये भी लगाना है कि वो महिलाओं की तरफ भी दृष्टि डाले दिव्य ज्योति आपका गाना है तो ये अगली बार इसको भी ध्यान में रखना है बट जोक्स आई जस्ट वांट टू से दिस बिकॉज़ मुझे बहुत लोगों ने बोला ऑन ऑल एक्सचेंज फॉर मीडिया प्लेटफॉर्म्स इनफैक्ट आउट ऑफ आवर 6 एडिटर्स 5 आर वुमेन यू नो वी डोंट इट इज नॉट अ अवार्ड फॉर अ जेंडर इट्स एन अवार्ड फॉर परफॉर्मेंस एंड यू नो यू आर नॉट हियर बिकॉज़ यू आर फॉर जेंडर बिकॉज़ यू डन समथिंग एट अ सर्टेन स्केल स्पीड and in a disruptive way. But all exchange for media forums, we make a point to make sure we try and bring new leaders, whether it's in our 30 under 30 list, impact top 50 women, exchange for media conclave's theme was diversity. So I must say that we want to encourage that dialogue and narrative, and we will try our best to make sure aapki jo aadesh hai uska palan kare. Chaliye, dhanyawad ek bar zordar taali bajao. Savita ji. नमस्कार रामदेव जी मेरा ये क्वेश्चन है कि आप कहते हैं आप क्रिएटिव भी करेंगे प्रोडक्शन भी आप करेंगे तो हमारे जैसी एजेंसीज क्या करेंगी नहीं नहीं ऐसा ऐसा नहीं है हम लोग ये थोड़ा कुछ कुछ बात मैं थोड़ा जोक में बोल देता हूँ मीन्स सभी को हम चाहते हैं हम किसी को बेरोजगार नहीं करना चाहते देखो किसी को कमाने भी नहीं देना चाहते हम कहते हैं आटे में नमक जितना कमाओ अब कुछ लोग नमक में आटा डाल दे वो गड़बड़ है और सबको नमकीन खाने की आदत हो चुकी है एंड यू नो मिस्टर बसनी एनीथिंग तो मैं चाहता हूं कि थोड़ा थोड़ा हम सबको काम दे और थोड़ी थोड़ी कमाई करें कमाई कम भलाई ज्यादा थैंक यू प्लीज गिव स्वामी रामदेव बाबा रामदेव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज स्टैंडिंग ओवेशन यू नो देयर इज नो जीएसटी ऑन क्लैपिंग सो यू कैन क्लैप